ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଚେଷ୍ଟା କରିବା ମାଗ୍ନେସିୟମ୍ କ୍ଲୋରାଇଡ୍ ଅର୍ଥାତ୍ MgCl2 ଯେଉଁ ପ୍ରକାରର ଆୟୋନିକ୍ ଯୌଗିକ ହେଲା ତାଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ କେଉଁ ପ୍ରକାର ସଂରଚନାର ଡଟ୍ ସଂରଚନା ଘଟିଛି ତା ବିଷୟରେ ଜାଣିବା ପାଇଁ। ତାହେଲେ ପ୍ରଥମତଃ ଯୌଗିକଟା ନାଁ ଆଗେ ଲେଖିଥିବ ଷ୍ଟେପ୍ ୱାନ୍ରେ। ତ ଷ୍ଟେପ୍ ୱାନ୍ ଯୌଗିକ କିଏ ହେଲା ନା ମାଗ୍ନେସିୟମ୍ କ୍ଲୋରାଇଡ୍ ବା MgCl2, ଠିକ୍ ହେଲା। ତାହେଲେ MgCl2ରେ କେଉଁ କେଉଁ ମୌଳିକ ଗୁଡ଼ାକ ଅଛନ୍ତି, ପ୍ରଥମେ ଅଛି କିଏ ନା Mg, ସେକେଣ୍ଡରେ ଅଛି କିଏ Cl, ଠିକ୍। ମାଗ୍ନେସିୟମରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବା ଯେ ମାଗ୍ନେସିୟମ କ୍ଷେତ୍ରରେ ମାଗ୍ନେସିୟମର ପରମାଣୁ କ୍ରମାଙ୍କ କ୍ଷେତ୍ର ତୁମେ ଜାଣିଛ ସମସ୍ତେ, ହା ହିଲି ବେବୋଗାନ ଅଫ୍ଲୋନି ସୋମିଆସି ଫସକ୍ଲ ପକ୍ଷ ସମସ୍ତେ ଏଇଟା ଜାଣିଥିବ। ତ ମାଗ୍ନେସିୟମର କେତେ ହେବ, ଯେହେତୁ ସୋମିଆ ଅର୍ଥାତ୍ ମାଗ୍ନେସିୟମର ପରମାଣୁ କ୍ରମାଙ୍କ କେତେ ହୁଏ ନା 12। ତ ପୂର୍ବରୁ ପଢ଼ିକି ଆସିଲ କ୍ଲୋରିନ୍ର ପରମାଣୁ କ୍ରମାଙ୍କ ହୁଏ 17। ପ୍ରଥମ ଷ୍ଟେପ୍, ଦ୍ୱିତୀୟ ଷ୍ଟେପ୍ରେ ତାର ପରମାଣୁ କ୍ରମାଙ୍କ ଲେଖି ଦିଆଗଲା। ଅର୍ଥାତ୍ ମାଗ୍ନେସିୟମ କ୍ଷେତ୍ରରେ କ'ଣ ଥିବ ନା 12ଟା ପ୍ରୋଟନ୍ ଥିବ ଏବଂ 12ଟା ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ଥିବ। ଏବଂ ଯଦି ମାଗ୍ନେସିୟମର KLM ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍କୁ ମୁଁ ଡ୍ର କରିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରିବି, ତ ମାଗ୍ନେସିୟମର କାଇଁ କ'ଣ ହେବ, ତୁମେ ଦେଖ ମାଗ୍ନେସିୟମ ପାଇଁ ମୁଁ କରିବା ସହିତ ତୁମେ ମଧ୍ୟ ଆଗେ ଫିଲ୍ କର। ମାଗ୍ନେସିୟମର ଏଠି ରହିଛି କେ କକ୍ଷ, ଏଠି ଏଲ୍ କକ୍ଷ, ଏଠି ଏମ୍ କକ୍ଷ। କେ କକ୍ଷରେ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ 2ଟା ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ରହିପାରିବ, ଏଲ୍ କକ୍ଷରେ 8ଟା, 8 × 2 = 10 ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ସରିଗଲା। ଏମ୍ କକ୍ଷରେ ବଳକ କେତେ ରହିବ ନା 2ଟା ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍। ତାହେଲେ ଏମ୍ କକ୍ଷରେ କେତେ ରହିଲା ମାଗ୍ନେସିୟମର ନା 2ଟା ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍। ତାହେଲେ ବାହ୍ୟତମ କକ୍ଷ ଯେହେତୁ ହେଉଛି ଏମ୍, ତାହେଲେ ମାଗ୍ନେସିୟମ ପାଇଁ ଯେଉଁ ସହସଂଯୋଜକ କକ୍ଷଟା କିଏ ନା ଏମ୍, ଏବଂ ତାର ସହସଂଯୋଜ୍ୟ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ କେତେଟା ନା 2ଟା ପାଇଁ। କିନ୍ତୁ କ୍ଲୋରିନ୍ କ୍ଷେତ୍ରରେ ମୁଁ ଜାଣିଛି ଯେ ପ୍ରୋଟନ୍ କେତେଟା ଥିବ, 17ଟା, ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ କେତେଟା ଥିବ ନା 17ଟା, ଏବଂ କେ ଏଲ୍ ଏମ୍ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ରେ ଅଙ୍କନ କରିବି କେ ଏଲ୍ ଏବଂ ଏମ୍। ଏ ଯେଉଁ କେ ଏଲ୍ ଏମ୍ କ୍ଷେତ୍ରରେ କ୍ଲୋରିନ୍ ପାଖରେ କେ ରହିବ 2ଟା, ଏଲ୍ 8ଟା, ଏମ୍ ହେବ 7ଟା। ତାହେଲେ କ୍ଲୋରିନ୍ ପାଇଁ ସଂଯୋଜକ କକ୍ଷରେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ସଂଖ୍ୟା କେତେ 7। ତାହେଲେ କ'ଣ ହେବ, କ୍ଲୋରିନ୍କୁ ଦରକାର କେତେଟା ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍, କ୍ଲୋରିନ୍କୁ ଦରକାର ଗୋଟେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍। କିନ୍ତୁ ମାଗ୍ନେସିୟମକୁ କ'ଣ କରିବାର ଅଛି ନା 2ଟା ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ଦେବାର ଅଛି। ତ ମାଗ୍ନେସିୟମ କ'ଣ କରିବ ଯେ ମୁଁ ଏତିକି ବଳଶାଳୀ କ୍ଲୋରିନ୍କୁ କହିବ ଯେ କ୍ଲୋରିନ୍ ଦେଖ ମୁଁ 2ଟା ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ଦେବାର କ୍ଷମତା ରଖୁଛି, ତ ତୁ କ'ଣ କର ନା ତୋ 2ଟା ଭାଇଙ୍କୁ ଅର୍ଥାତ୍ ତୁ ଆସ ଆଉ ତୋ ଭାଇକୁ କ୍ଲୋରିନ୍କୁ ଧରିକି ଆସ। ଯେତେବେଳେ ମାଗ୍ନେସିୟମ କହିଦେଲା କ୍ଲୋରିନ୍କୁ ଧରିକି ଆସ, ତ କ୍ଲୋରିନ୍ କ'ଣ କଲା ନିଜେ ଆସିଲା, ତା ସହିତ ତା ଆଉ ଗୋଟେ ଭାଇ ଆଉ ଗୋଟେ ସେଲ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଧରିକି ଆସିଲା। କହିବାର ଅର୍ଥ କ'ଣ ନା ମାଗ୍ନେସିୟମର ପାଖରେ ସଂଯୋଗ କକ୍ଷରେ କେତେଟା ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ଥିଲା ନା 2ଟା, ସମସ୍ତଙ୍କୁ କନଫର୍ମ ହେଇଗଲା ଏଇଟା। ତ ମାଗ୍ନେସିୟମ ପରେ କ୍ଲୋରିନ୍ କ୍ଷେତ୍ରକୁ ଆସିବା, କ୍ଲୋରିନ୍ କ'ଣ କଲା ନା ତାର ବାହ୍ୟତମ କକ୍ଷରେ ଅଛି 7ଟା ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ଦର୍ଶାଇଲି, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ଏବଂ 7। ତ ମାଗ୍ନେସିୟମ କ'ଣ କଲା ତାର ଗୋଟେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍କୁ ପ୍ରଥମେ ଗୋଟେ କ୍ଲୋରିନ୍କୁ ଦାନ କଲା, ଇଜ୍ ଇଟ୍ କରେକ୍ଟ। ତାପରେ ମାଗ୍ନେସିୟମ ପାଖରେ ବଳିଲା କେତେଟା, ଦେଖ କ୍ଲୋରିନ୍ ବର୍ତ୍ତମାନ ଅଷ୍ଟକ ପାଇଗଲା, କ୍ଲୋରିନ୍ ପାଖରେ ବର୍ତ୍ତମାନ 8ଟା ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ହୋଇଗଲା ଗୋଟେ କ୍ଲୋରିନ୍ ପାଇଁ କହୁଛି। ତ ମାଗ୍ନେସିୟମ ପାଖରେ ମଧ୍ୟ ଏବେ ବି ସୁଦ୍ଧା ଆଉ ଗୋଟେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ଅଛି ଦାନ କରିବାକୁ, ତ ମାଗ୍ନେସିୟମ କ'ଣ କରିବ ପୁନଶ୍ଚ ଆଉ ଗୋଟେ କ୍ଲୋରିନ୍ ପାଖକୁ ଯିବ ଏବଂ କ୍ଲୋରିନ୍କୁ କହିବ ଯେ ତୁ ମଧ୍ୟ ମୋ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ଗୋଟେ ନେ। ଏବଂ କ୍ଲୋରିନ୍କୁ ଯେହେତୁ ଜରୁରତ ଅଛି, ସେ କ'ଣ କରିବ ସେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ଟାକୁ ନେଇ ନେବ। ଅର୍ଥାତ୍ କ୍ଲୋରିନ୍ ପାଖରେ କେତେ ହେଇଯିବ ପୁଣି ଏଗେନ୍, ୟା ପାଖରେ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ପୁଣି ଏ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ଟା କିଏ ନେଇଗଲା ଆଉ ଗୋଟେ କ୍ଲୋରିନ୍। ଅର୍ଥାତ୍ ମାଗ୍ନେସିୟମ କ'ଣ କଲା 2 ଜଣ କ୍ଲୋରିନ୍କୁ କ'ଣ କଲା ନା 2ଟାକ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ଦେଇଦେଲା। ଦେଇଦେଲା ପରେ କ'ଣ ହେଲା ଦେଖ ନା ମାଗ୍ନେସିୟମ 2ଟା ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ଦେଇଦେଇଛି। ଏବଂ ଏଇ ଜିନିଷଗୁଡ଼ାକ ଦେଖ ମୁଁ କହିଲି ଧାତୁ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ଦାନ କରେ, ଆଉ ଗୋଟେ କଥା ମନେ ରଖ ଯେ ଧାତୁ ଯେତିକିଟା ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ଦାନ କରିବ ତା ପାଖରେ ସେତିକିଟା ପ୍ଲସ୍ ଚାର୍ଜ ଆସିବ। ଅର୍ଥାତ୍ ମାଗ୍ନେସିୟମ ଯେହେତୁ 2ଟା ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ଦାନ କଲା, ତ ମାଗ୍ନେସିୟମ ପାଇଁ ପ୍ଲସ୍ ଚାର୍ଜ କେତେଟା ହେଇଯିବ ନା 2+। ସେ ତାପରେ ମାଗ୍ନେସିୟମ କ'ଣ କଲା କ୍ଲୋରିନ୍କୁ ଦାନ କଲା, ତାହେଲେ ମାଗ୍ନେସିୟମ କେତେଟା କ୍ଲୋରିନ୍କୁ ଦାନ କଲା ନା 2ଟା କ୍ଲୋରିନ୍। ତାପରେ ମୁଁ କ୍ଲୋରିନ୍କୁ ଲେଖିପାରିବି, ଇଏ ହେଲା କ୍ଲୋରିନ୍, କ୍ଲୋରିନ୍ ପାଇଁ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ତାପରେ ଆଉ ଯେଉଁ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ଟା ପାଇଛି ମାଗ୍ନେସିୟମଠୁ ଏମିତି ପାଇଛି ସେଇଭଳିଆ କ୍ଲୋରିନ୍। ଏଇ ପ୍ରକାର ଜିନିଷ କେତେଟା ଅଛନ୍ତି 2ଟା, ଏବଂ କ୍ଲୋରିନ୍ ଯେହେତୁ ଗୋଟେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ପାଇଲା ତା'ର ଚାର୍ଜ କେତେ ହୁଏ ନା ମାଇନସ୍। ଏଇଟା ହେଲା MgCl2ର ଡଟ୍ ସଂରଚନା, ଯେଉଁଟାକି ମୁଁ ବୁଝିବାର ଥିଲା, ଠିକ୍ ହେଲା। ଏବଂ ବହିରେ ତାକୁ ଆଉ ଟିକେ ଇଲାବୋରେଟ୍ କରିକି ଦେଇଛି, ବହିଟାକୁ ଟିକେ ପଢ଼ିଦେବ। ତାପରେ ମୁଁ ନେକ୍ସଟ ଆଲୋଚନା କରୁଛି ତୁମ ପାଇଁ କ'ଣ ନା ଦେଖ N2O, NA2O ଏଟାକୁ ଆମେ ସାଧାରଣତଃ କହୁ ସୋଡ଼ିୟମ୍ ଅକ୍ସାଇଡ଼। ଯଦି ମନେ କ୍ଲାସ୍ ଦେଖିଥିବ ଜାଣିଥିବ ସୋଡ଼ିୟମ୍ ଅକ୍ସାଇଡ଼ରେ ଯେଉଁ NA2Oରେ ମୌଳିକ କିଏ କିଏ ଅଛନ୍ତି, ସୋଡ଼ିୟମ୍, ତାପରେ କିଏ ଅଛି ଅକ୍ସିଜେନ୍। ସୋଡ଼ିୟମ୍ର ଅଛନ୍ତି KLM ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ ଲେଖିଦିଅ, କେ କକ୍ଷରେ 2ଟା ରହିବେ, ଏଲ୍ କକ୍ଷରେ 8ଟା ରହିବେ, ଏମ୍ କକ୍ଷରେ 1 ଅର୍ଥାତ୍ ଗୋଟେ ରହିବ, ଏବଂ ଇଏ ହେଉଛି ତା'ର ସଂଯୋଗ କକ୍ଷ। କିନ୍ତୁ ଅକ୍ସିଜେନ୍ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଅକ୍ସିଜେନ୍ର ପରମାଣୁ କ୍ରମାଙ୍କ କେତେ ହୁଏ ମନେ ପକାଅ, ଅକ୍ସିଜେନ୍ର ପରମାଣୁ କ୍ରମାଙ୍କ ହୁଏ ହା ହିଲି ବେବୋ କାନା ଓ,
राइट आठ ते आठ हुए के कक्ष दुईटा रहिबो एल कक्ष रे 6 6 2 8 हे गला तो ए जे मन अछि त किने 6 2 8 हला जे ऑक्सीजन लो प्राण क्रमांक जेहेतु 8 के कक्ष रे दुईटा रहला तले हजार इलेक्ट्रॉन दुईटा रहि गला एम कक्ष रे 6टा रहि गले पूरण क्रमांक जति कि इलेक्ट्रॉन संख्या मते सेति कि से अनुसार एठे रहि गला 6 अर्थात एल सेल 6 रहि गला तले ऑक्सीजन पई संयोजक कक्ष किए ना एटा एवं सोडियम पई संयोजक कक्ष किए एटा सोडियम रे क्षमता अछि केतरे इलेक्ट्रॉन दान करिवो गोटे किंतु ऑक्सीजन रे क्षमता केते अछि केतरे इलेक्ट्रॉन ग्रहण करि परिवो ना दीटा इलेक्ट्रॉन ग्रहण करि परिवो तो तते बेले कोन हबो देखो ना सेते बेले जे ए तुम ए पई हो तुम पई ऑक्सीजन ऑक्सीजन पाखरे से केतरे इलेक्ट्रॉन ग्रहण करि बे क्षमता रखु छी ना दीटा तो ऑक्सीजन पाखरे जति के इलेक्ट्रॉन आगे अछि अर्थात 6 टा इलेक्ट्रॉन को दर्शे दो छी 1 2 3 4 5 एंड 6 छोटा अच्छे दरकार कैसे आउ दुटा दरकार तो से कौन कह देख ऑक्सीजन बदले सोडियम पाखक जीव सोडियम कह देख भाई मो पाखे मुझे केवल गोटे इलेक्ट्रॉन दे पारि ठीक है ऑक्सीजन चिंता कला जो जो सी गोटे इलेक्ट्रॉन दे पार तेल ऑक्सीजन पुणी कहला हो ठीक अच्छे सोडियम तू तर आउ गोटे भाई को डाकिक आण अर्थात सोडियम कौन कला तर आउ गोटे भाई को डाकिक आणला अर्थात आउ गोटे एनए को आणला तेल आउ गोटे एनए को आणले कौन हम देख ना ये आउ गोटे रहा एनए ठीक तो दुईटा जाक एनए कौन कले मिलमिशिकी ऑक्सीजन को दुईटा इलेक्ट्रॉन देला अर्थात ए सोडियम गोटे इलेक्ट्रॉन देला ए सोडियम आ गोटे इलेक्ट्रॉन देला तो एजे रिजल्ट कौन है सोडियम ये कत काम कला सोडियम काम कला कतरा दुईटा काम कला तो दुईटा सोडियम काम कला प्रति सोडियम योग्यता के प्लस वन तो से एन दुईटा को एनए रो प्रति सोडियम योग्यता प्लस वन है यही मुझे लिखिपरि तो जस्ट ए करेक्शन ये एनए प्लस वन दुटा एनए लगी किंतु ऑक्सीजन गोटे ही काफी थिला ऑक्सीजन गोटे ही काफी थिला एवं सी कौन कला ना दुटा जाक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने अर्थात ये ऑक्सीजन को एमती दर्शाई पारि देख ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन लाभ कर नहीं दुटा इलेक्ट्रॉन आगुरी वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवेन आउ एट ऑक्सीजन जेतु से दुटा इलेक्ट्रॉन लाभ कर माइनस टू माइनस हो तो यहाँ है एन ए टू ओ सोडियम अक्साइड्र डट संरचना तापर तुम्हें गोटे काम दूसरी के मैग्नेशियम अक्साइड्र डट संरचना आई होप तुम आराम से कर पार जब नक कमेंट सेक्शन में जनवर मुझे आलोचना करदेवि ठीक है तो यहाँ एंटायर थी कौन ना धातु अधातु कमी परस्पर सहित प्रतिक्रिया करती तो बर्तमान आउ गोटे कथ जिन आसा जदि ये सब जिन होगा ए प्रकार जौगिक को जेहतु आयनिक बंध द्वारा ए प्रकार जौगिक गुड़ाक सृष्टि है जो विद्युत सहसंजोज्य बंध जोटा कहली कि विद्युत सहसंजोज्य जौगिक मुझे जोड़ा गुड़ाक कहली तेल से जो आयनिक जौगिक गुड़ाक तुम या अर्थात एन ए सी एल होगा एम जि सी एल टू होगा एन ए टू होगा एम जि ओ एम सब गुटा जेहतु आयनिक जौगिक से कि भौतिक धर्म किसी धर्म विषय आलोचना करवा तो नेक्स्ट हेडिंग तुम कौन हम ना आयनिक जौगिकर धर्म तो देख बर्तमान तो आयनिक जौगिकर धर्म विषय जाना पूर्व प्रथम जिस देखिए आयनिक जौगिकर कि धर्म ना भौतिक धर्म तेल यही चार्टा पाँचटा पॉइंट आस तुम्हें से आराम से फोर मार्क क्वेश्चन हो पार आराम से नोट कर चल और इंपोर्टेंट पॉइंट को मेनसन करी तो प्रथम कथा कौन ना आयनिक जौगिकर भौतिक धर्म तो भौतिक धर्म भितर तुम यही जिनसा कहींपर जो साधारण आयनिक जौगिक गुड़िक कौन होते ना कठिन होते आयनिक जौगिक गुड़िक शक्त होते एवं आउ कौन हो आयनिक जौगिक गुड़ कठिन होते शक्त होते कौन हो भंगुर होते ठीक है तेल कठिन हबार रिजन कौन ना कठिन हबार रिजन है युक्तात्मक चार्ज एवं विद्युतात्मक चार्ज मध्य गोटे जो वैद्युतिक आकर्षण रहा दृढ़ वैद्युतिक आकर्षण फल आयनिक जौगिक गुड़ाक साधारण कठिन होता है ठीक है यहाँ तार भौतिक धर्म एवं भंगुर अर्थात चाप प्रयोग कले मैंने भांगिक खंड खंड हो जाते यहाँ थी कौन तो आयनिक जौगिकर भौतिक धर्म सेकेंड आलोचना करवा आयनिक जौगिकर कौन ना गलनांक आउ स्फुटनांक अर्थात से कह आयनिक जौगिकर उभय गलनांक स्फुटनांक कौन अधिक गलनांक स्फुटनांक कौन ना अधिक होार अधिक हमारे कारण कौन ना सेमती सिमिलर जिनस से आयनिक जौगिकर जो युक्तात्मक चार्ज विद्युतात्मक चार्ज रही से आयन मानक गोटे आंत आयन्य आकर्षण ठीक है नोट को मन रख जो पॉइंटा कौन मेन टर्नटा कौन ना आंत आयनिक आकर्षण ठीक है यहाँ तरह ओडिया टर्म जो इंग्लीश्रे कह मुझे कहीपरि
इंटर आयोनिक एट्रैक्शन ठीक है जो आंत आयोनिक आकर्षण जो युक्तात्मक चार्ज आ विद्युतात्मक चार्ज मध्य जो प्रकार बंध गठन है से बंधटा दृढ़ होती मेल्ट करने इवापोरेट करने गणनांक स्फोटनांक साधारण अधिक होता है तार गोटे रेफरेन्स नहीं कौन तुम बहुत टेबुल देखिए टेबुल देख मुझे शो कर दूसरी टेबुल को टेबुल को रेफर कर नब जो आयोनिक जुगिक गणनांक स्फोटनांक के साधारण अधिक होता है सेके थर्ड पॉइंट को जीवर द्रवणीयता आयोनिक जुगिक गुड़िकर द्रवणीयता द्रवणीयता कह गले साधारण आयोनिक जौगिक गुड़िक विद्युत सहसंयोज्य जौगिक गुड़ाक तुम बहुत इंपोर्टेंट टर्म गुट मेंशन कर तो जो विद्युत संयोज्य जौगिक गुड़ाक साधारणतः कौन होता ना जल द्रवणीय होता है कि किरोसिन पेट्रोल आदि द्रवणीय नुहत थर्ड पॉइंट कौन थी ना एमने जल द्रवणीय ठीक है यहाँ थी आयोनिक जौगिकर थर्ड मुख्य कथा तापर फोर्थ कथा जो आस फोर्थ कथा गोटे बहुत इंपोर्टेंट कथा कहि ना आयोनिक जौगिक गुड़ाक साधारणतः कौन करते ना विद्युत परिवहन करती फाइन आयोनिक जौगिक गुड़ाक कौन करती ना विद्युत परिवहन विद्युत परिवहन कहीं करती समस्त को फास्ट चैप्टर ही क्लियर कर देती जो इलेक्ट्रोलाइसिस जो वैद्युतिक विघटन थी से क्लियर कर देती जो विद्युत परिवहन पर कौन दरकार पड़े चार्जर दरकार पड़े और आयोनिक जौगिक गुड़िक जल में तार गोटे द्रवण या कौन करते द्रवण में आयोनिक जौगिक गुड़िक कौन हुए से वैद्युतिक जो वैद्युतिक जो आयोनिक जौगिक गुड़ा जो वैद्युतिक परिवहन कर विद्युत दि जाइए से विद्युत ताप को लेकिन कौन कर आयोनिक जौगिक गुड़िक आयन गुड़िक मध्य परस्पर मध्य जो आकर्षण बलटा धीरे धीरे कमी जाए और फाइनाली से कौन हो जाती मुक्त हो जाती अर्थात आयोनिक जौगिक द्रवण में तर एनएससीएल मुझे द्रवण ने सोडियम क्लोराइड मुझे द्रवण ने से जगह जो द्रवण में कौन थी ना सोडियम प्लस आयन थी और कौन थी ना क्लोरीन माइनस आयन थी ये हूँ युक्तात्मक चार्ज ये है विद्युतात्मक चार्ज ताको जो गोटे वैद्युतिक कुंड भितर मुझे रखी लेट सैड हूँ गोटे कुंड ये हूँ तुम गोटे युक्तात्मक अग्र ये हूँ गोटे विजुक्तात्मक अग्र ए जगह कौन अच्छी एन ए प्लस अच्छी आउ किए अच्छे ना क्लोरीन माइनस अच्छे जो एन ए प्लस हूँ गोटे युक्तात्मक चार्ज समस्त जानते युक्तात्मक अपोजिट एट्राक्ट इच अदर अर्थात युक्तात्मक चार्ज क्या पाखक विजुक्तात्मक चार्ज पाखक एन ए प्लस क्या पाखक विजुक्तात्मक इलेक्ट्रोड पाखक बेले क्लोरीन क्या पाक ना युक्तात्मक इलेक्ट्रोड पाखक तो यही भाव में कौन हम ना आयन रिवहन हम जहाँफल से कौन करेंगे ना विद्युत परिवहन करेंगे तो दैट इज ऑल आयोनिक जौगिक धर्म विषय में वर्तमान देखिए कौन धातु अधातु विषय सब जाने नले तो वर्तमान क्लास क्या डील कर आ परवर्ती क्लास जोटा आसो आ परवर्ती क्लास कह धातु साधारणतः मिले कौटू धातु को किभली भाव में प्रकृति अलग करवा ठीक है तो दैट इज ऑल फॉर टुडे थैंक यू।